हे फ्रेंड्स, अज़र ऐप पर वीडियो चैट करते वक्त आपका अगर माइक्रोफोन वर्क नहीं कर रहा है फ्रेंड, तो यहाँ पे मैं आपको 2-3 रीज़न बताऊंगा किस लिए ये माइक्रोफोन वर्क नहीं करता है। सिंपली यहाँ पे पहला जो आपको कुछ सेटिंग्स कर लेना है, यहाँ पे आपके डिवाइस पे सेटिंग को ओपन कर लेना है फ्रेंड्स। ऐसे में इन्फॉर्मेटिव वीडियोस वगैरह बनाता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं फ्रेंड्स, बट मेरे डिवाइस पे यहाँ पे मोर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। मैं यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। अभी यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिखा रहे हैं फ्रेंड्स, बट यहाँ पे मैं एप्लीकेशन ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करूँगा। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपके डिवाइस पे सेटिंग ओपन करने के बाद ऐप्स का ऑप्शन भी लिखा आ सकता है, या फिर ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट भी लिखा आता है कुछ कुछ डिवाइस पे। तो आपको उस पर चले जाना है फ्रेंड्स, आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना। यहाँ पे मोर सेटिंग ओपन कर लेता हूँ और एप्लीकेशन दिखा रहा है। कुछ कुछ डिवाइस पे नेम थोड़ा सा चेंज रहता है। एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। अभी यहाँ पे ऑल एप्लीकेशन मैं सिलेक्ट कर लूँगा। जैसे ही मैं ऑल एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लिया फ्रेंड्स, मेरे डिवाइस पे जितना भी इंस्टॉल्ड ऐप रहेगा कुछ इस प्रकार शो कर जाएगा। अभी यहाँ पे आज़ार ढूंढ के निकल लेना है, स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पे देख सकते हो आज़ार। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अभी परमिशन पे आपको चेंजेस करना होता है फ्रेंड्स। आपका अगर यहाँ पे माइक वर्क नहीं कर रहा है तो सिंपली आपको परमिशन पे आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे जितना भी परमिशन है वो यहाँ पे देख लेना है अलाउ है कि नहीं। माइक्रोफोन का ये मास्ट आपको अलाउ रहना चाहिए फ्रेंड्स, ये अलाउ यहाँ से कर देना है। अभी 2-3 रीज़न मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स, वो यहाँ पे माइक वर्क नहीं करता है। वो होता है फ्रेंड डिले की वजह से और नेटवर्क इशू की वजह से। जी हाँ फ्रेंड्स, आप अगर घर पे रह के बात कर रहे हो फ्रेंड्स, कई कबार नेटवर्क की वजह से भी हम जो उस पर्सन से बात कर रहे होते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे थोड़ा सा डिले पहुँचता है या फिर उस पर्सन तक नहीं पहुँचता है फ्रेंड्स नेटवर्क की वजह से। तो आपको ये चीज़ देख लेना है फ्रेंड्स। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे आप अगर घर पे हो तो थोड़ा बाहर निकल के बात जैसे करोगे, हो सकता है आपको इशू फिक्स हो जाए, या फिर लोकेशन चेंज करके बात करोगे तो हो सकता है आपको जो ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाए। तो कुछ कुछ यहाँ पे नेटवर्क की वजह से भी होता है। और मैंने जो आपको ये सेटिंग बताया ये यहाँ से ऑन रखना चाहिए आपको माइक्रोफोन का। उसके बाद आज़ार ऐप को दोबारा ओपन करके ट्राई करके देखना है किसी भी पर्सन के साथ चैट करके कि आपका जो माइक है वो वर्क कर रहा है कि नहीं। यहाँ पे सक्सेसफुली आपको जो माइक है वो वर्क कर जाएगा फ्रेंड्स। तो वीडियो में यही था फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे मैं यही बताने की कोशिश कर रहा था कि ये यहाँ पे टेक्निक डिले हो जाता है कई बार, या फिर आपको ये जो सेटिंग्स ये ऑन करना होता है। ठीक है, वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं एक नई वीडियो में। सो या गाइस।